everyone, dear students. Today we are going to complete the remaining part of the chapter, that is part 3. And the chapter is the best Christmas present in the world. Now if you could see, we have completed the first part in which we read about the roll top desk which the author bought from a junk shop. And in that desk, in the drawer of the desk, what he found? He found a letter. And when he read the letter, this thing we saw in the second part of the chapter. And in the second part, the letter which Jim had written to his wife Connie, and what he had described in that about the Christmas Eve, about the Christmas morning which these people celebrated with each other, means on the battlefield where the war was going on, the conflict was going on between these two armies. They celebrated the Christmas on that place, on that no man's land. And at the end of the letter, we saw that how he found the peace. He think that was the best Christmas present for Jim. Okay, now here in the third part, we are going to see that after reading this letter, what did the author decide? Okay. तो जब उसने वो पूरा लेटर पढ़ा तो उसमें क्या एक फीलिंग आई, व्हाट ही वांट टू डू विद दैट लेटर. ओके, सो दिस थिंग वी आर गोइंग टू सी हियर इन द थर्ड पार्ट ऑफ द चैप्टर. सो लेट अस स्टार्ट. ओके, नाउ सी हियर, द ऑथर सेज, आई फोल्डेड द लेटर अगेन एंड स्लिप्ड इट केयरफुली बैक इनटू इट्स एनवेलप. सो द ऑथर सेज व्हाट ही डिड आफ्टर रीडिंग द लेटर, ही फोल्डेड दैट लेटर. ओके, एंड put that letter back into the envelope. I kept awake all night. Puri raat wo jagta raha, sochta raha. By morning, I knew what I had to do. Phir subah tak, he decided that what he had to do with that letter. He decided to go to Bridport, okay, which was just a few miles away, not much at a distance, not too far from his place where he was living. So when he went to Bridport, there, when he reached there, he asked a boy, उसको एक लड़का मिलता है रास्ते में जब वो Bridport पहुँचता है, और उस लड़के से वो क्या पूछता है, एड्रेस पूछता है. ठीक है, कौन सा एड्रेस? जो उस एनवेलप के ऊपर लिखा हुआ था, कॉपर बीचेस का. ठीक है, एंड आई आस्ट अ बॉय वॉकिंग हिज डॉग, मतलब एक लड़का जो अपने डॉग को वॉकिंग करा रहा था उसको वो पूछता है. And he told him the address, Copper Beaches. House number 12 turned out to be nothing but a burned out shelf, the roof gaping, the windows boarded up. So when he reached their house number 12, उसने वहाँ पर क्या देखा, वो जो घर था, ठीक है, it was nothing more than a burned out shell. Burned out shell का मतलब जो किसी भी चीज़ के जलने के बाद जो उसके remainings रह जाते हैं, है ना, दैट इज़ कॉल्ड एज बर्न आउट शेल. तो वो जो मकान था वो जल चुका था. द रूफ गैपिंग, छत भी बिल्कुल गैप पड़ गई थी उसमें भी, और द विंडोज़ बोर्डेड अप, यू कुड सी कवर्ड विद वुडन बोर्ड्स. तो इस तरह से कम्प्लीटली द हाउस वॉज डिस्ट्रॉयड बाय फायर. आई नॉक्ड आउट द हाउस नेक्स्ट डोर. तो फिर वॉट डिड द अदर डू, उसने पास वाले मकान में नॉक किया और उसने किस पूछा कि अगर कोई मिसेस मैकफर्सन, वेयर अबाउट्स ऑफ अ मिसेस मैकफर्सन, तो पास वाले मकान में उसने पूछा, वो कुछ जानते हो कि मिसेस मैकफर्सन, दैट इज़ कोनी मैकफर्सन, कहाँ होगी, वेयर अबाउट्स मीन्स वेयर शी वुड बी नाउ. ओ यस, सेड द ओल्ड मैन इन हिज स्लीपर्स. तो एक ओल्ड मैन जो उस घर के बाहर आता है वो कहता है, यस आई नो वेरी वेल. He knew her well. A lovely old lady, he told me, but a bit muddle-headed. तो वो कहता है कि मैं उसको बहुत अच्छे से जानता हूँ, बहुत ही अच्छी लेडी, उसने कहा, लेकिन थोड़ी सी muddle-headed. Muddle-headed मतलब confused होना, और ये होना भी था because she was up to the age at that time. But at her age, she was entitled to be, wasn't she? मतलब ये कि when this author reached there, at that time she was of 101 years.
और इतनी एज में किसी भी पर्सन का थोड़ा सा कंफ्यूज रहना, मेंटली थोड़ा सा डिस्टर्ब रहना वाजिब है. इट हैपन्स टू दिस पीपल अकॉर्डिंग टू द एज. अ हाउस of 101 years old, you could see here age is given here 101 years old. What age it is? 101 of her age. She had been in the house when it caught fire. Yani jab ghar ko aag lagi thi wo ghar mein hi thi. Now no one really know how the fire started. Ab kisi ko really ye reason pata nahi ki ghar mein aag lagi kaise. Theek hai, lekin ek andaaza lagaya ja sakta tha ke कैंडल्स की वजह से हो सकता है. नाउ व्हाई? बिकॉज वो इलेक्ट्रिसिटी की बजाय कैंडल्स यूज़ करती थी. बिकॉज एट शी थिंक्स दैट इलेक्ट्रिसिटी वॉज टू एक्सपेंसिव. यानी लाइट का जो बिल आता था इलेक्ट्रिसिटी वो काफ़ी महंगा था, महंगा पड़ता था उसको. तो लोगों का ये मानना है कि वो कैंडल्स ज़्यादा यूज़ करती थी एंड दिस मे बी द रीज़न द हाउस वुड हैव कॉट फायर. The fireman had got her out just in time. लेकिन सही समय पर fireman ने उसको वहाँ से सही सलामत निकाल दिया. और वहाँ पर फिर वहाँ से उसको कहाँ भेजा गया? She was in a nursing home. और वो कहाँ पर है? Burlington House on the Dorchester Road on the other side of the town. यानी उस कस्बे के उस टाउन के दूसरी तरफ ही एक नर्सिंग होम है, Burlington House. वहाँ पर उसको सेफली भेज दिया गया. आई फाउंड Burlington House नर्सिंग होम ईजीली इनफ. तो ऑदर जो है वो उस नर्सिंग होम में पहुँचता है. तो उसने वहाँ पर क्या देखा? ही रीच देयर ऑन द क्रिसमस डे. है ना, अभी एक जो ऑदर है ये भी क्रिसमस के दिन वहाँ पर पहुँचता है. तो वहाँ पर हर तरफ नर्सिंग होम में सब तरफ डेकोरेशन की हुई थी, पेपर चेन्स यू नो विच आर यूज फॉर डेकोरेटिंग द वॉल्स एंड ऑल दैट. लाइटेड क्रिसमस ट्री स्टूड इन द कॉर्नर विद अ लोप साइडेड एंगल. लोप साइडेड यानी एक तरफा एंगल होता है जो किसी चीज़ को सपोर्ट के लिए यूज़ किया जाता है. तो क्रिसमस ट्री उसके ऊपर एज अ सपोर्ट क्रिसमस ट्री था. लाइटेड यानी उसके ऊपर लाइटिंग की हुई थी क्रिसमस ट्री के ऊपर. आई सेड आई वॉज अ फ्रेंड कम टू विजिट मिसिज मैकफर्सन टू ब्रिंग हर अ क्रिसमस प्रेजेंट. तो उसने अपनी क्या पहचान बताई वहाँ पे कि मैं एक इनका फ्रेंड हूँ और मैं उनको मिलने आया हूँ मिसिज मैकफर्सन, और मेरे पास उनके लिए क्रिसमस का प्रेजेंट है. आई कुड सी थ्रू इन टू द डाइनिंग रूम वेयर एवरी वन वॉज वेयरिंग अ पेपर हैट एंड सिंगिंग. तो उसने देखा उस नर्सिंग होम में जो दूसरे भी और थे उन सब ने पेपर हैट पहन रखी थी, क्रिसमस था इसलिए इंजॉय कर रहे थे, गा रहे थे. मैट्रन हैड अ हैट ऑन टू. मैट्रन यानी हु टेक केयर ऑफ दैट नर्सिंग होम ऑफ दैट पीपल, उसने भी हैट पहन रखी थी. एंड सीम्ड हैप्पी इनफ टू सी मी. और जब उसने ऑदर को देखा तो वो काफ़ी खुश हुई उसको देखकर. कौन? मैट्रन. शी ऑफर्ड मी अ मिन्स पाए. मिन्स पाए इज अ काइंड ऑफ केक टाइप एक पाई होता है, वो उसने उसको ऑफर किया. शी वॉक मी अलोंग द कॉरिडोर. फिर वो उसको कॉरिडोर में लेकर जाती है. ठीक है, कॉरिडोर मतलब गैलरी होती है ना, उसको कहते हैं. वहाँ पर उसको लेके जाती है. मिसिज मैकफर्सन इज़ नॉट इन विद द अदर्स. यानी मिसिज मैकफर्सन सब लोगों के साथ नहीं थी, वो अलग ही बैठी हुई थी. शी इज़ रैदर कन्फ्यूज टूडे सो वी थॉट इट्स बेस्ट If she had a good rest. She has no family, you know. No one visits. So I'm sure she'll be only too pleased to see you. तो जो मैट्रन है वो ऑदर को कहती है कि मिसेस मैकफर्सन हमेशा कन्फ्यूज रहती है, इसलिए हमने उसको अलग ही ताकि उसको रेस्ट मिल सके, है ना, और कोई भी उसको मिलने नहीं आता क्योंकि शायद उसका कोई भी एक भी फैमिली मेम्बर नहीं है. तो अगर वो तुमसे मिलेगी टू तो बहुत खुश हो जाएगी. प्लीज़ मीन्स हैप्पी. देन शी टुक मी इनटू अ कंजर्वेटरी विद विकर चेयर्स एंड पॉटेड प्लांट्स ऑल अराउंड एंड लेफ्ट मी. तो वो वहाँ पर कंजर्वेटरी मतलब एक स्पेस होती है जहाँ पर बहुत सारे पॉट्स यानी प्लांट्स लगाए जाते हैं डिस्प्ले के लिए, या फिर एक छोटा सा गार्डन जैसा होता है
ठीक है, नॉट एक्चुअली गार्डन, बट देर आर मेनी काइंड ऑफ प्लांट्स एंड ऑल दैट इन द पॉट्स. तो कंजर्वेटरी में उसको लेकर जाती है जहाँ पर हर तरफ प्लांट्स ही प्लांट्स थे, और वहाँ पर छोड़कर वो मैटर्न वहाँ से चली जाती है. नाउ व्हाट दिस ऑदर सॉ देयर, ही सॉ द ओल्ड लेडी सिटिंग इन अ व्हील चेयर. उसने देखा एक ओल्ड लेडी, यू कुड सी हियर, दिस इज़ मिस कोनी मैकफर्सन, सिटिंग इन अ व्हील चेयर. ओके, हर हैंड्स फोल्डेड इन हर लैप, यानी दोनों हाथों को फोल्ड करके, लैप यानी गोद होती है, तो उसने अपने दोनों पैरों पे अपने हाथ फोल्ड करके बैठी हुई है वो. शी हैड सिल्वर वाइट हेयर. सिल्वर वाइट हेयर क्यों? बिकॉज उसके सारे बाल वाइट हो चुके थे. इन टू अ विस्पी बन. विस्पी का मतलब होता है ढीला, लूज. ठीक है, तो ओल्ड थी, और बन का मतलब होता है जूड़ा, तो एक लूज सा जूड़ा बना रखा था उसने. शी वॉज गेजिंग आउट एट द गार्डन. गेजिंग का मतलब एक टक देखते रहना, तो वो गार्डन की तरफ बैठी हुई, बस गार्डन को अपने आंखों से निहार रही थी, देख रही थी. तभी ऑथर उसको कहता है हेलो, तो वो मुड़ कर देखती है. हैप्पी क्रिसमस कोनी, तो वो उसको हैप्पी क्रिसमस कोनी बोलता है, और फिर वो उसको अपनी बात कंटिन्यू करता है कि आई फाउंड दिस, आई थिंक इट्स योर्स, यानी वो लेटर को आगे करता है कोनी मैकफर्सन के सामने, और कहता है कि मुझे लेटर मिला और मैंने सोचा ये शायद आपका है. तो एज आई वॉज स्पीकिंग हर आईज नेवर लेफ्ट माई फेस, आई ओपन द टिन बॉक्स एंड गेव इट टू हर. तो जब मैं उसे बात कर रहा था, वो एक टक मुझे देख रही थी, मैंने वो टिन बॉक्स खोला और उसको दिया. दैट वॉज द मोमेंट हर आईज लिट अप विद रिकॉग्निशन एंड हर फेस became suffused with a sudden glow of happiness. यानी जैसे ही मैंने वो टिन बॉक्स उसके उसको दिखाया कोनी मैकफर्सन, आप देख सकते हो कितना क्या एक्सप्रेशन है ना. हर आईज लिट अप. लिट अप का मतलब रिकॉग्निशन मीन्स पहचानना, और लिट अप मतलब खुशी के मारे जो चेहरे पे चमक आती है, एक्साइटमेंट, उसको कहते हैं. तो वो टिन बॉक्स देखते ही जैसे उसके चेहरे पर एक चमक सी आ जाती है, और देर वॉज अ सडन ग्लो ऑफ हैप्पीनेस. ओके, उस पूरे चेहरे पे एक खुशी छा जाना. आई एक्सप्लेन अबाउट द डेस्क. अब यहाँ पर ऑथर उसको सारा इंसिडेंट बताता है कि कैसे उसने डेस्क खरीदा, फिर डेस्क की ड्रॉअर में से उसको एक टिन बॉक्स मिला, उसमें लेटर मिला. लेकिन जब वो ऑथर उसको ये सारी बात बता रहा था, तो कोनी को देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे कि वो उसको सुन ही नहीं रही हो, वो सारी ये चीज़ें ऑदर की नहीं सुनती हैं. फॉर अ वाइल शी सेड नथिंग. कुछ समय के लिए तो वो कुछ भी नहीं बोलती है. बट स्ट्रोक द लेटर टेंडरली विथ हर फिंगर टिप्स. यानी उस लेटर को हल्के हाथों से जैसे सहरा रही हो, ठीक है, अपने उंगलियों से. सडनली शी रीच्ड आउट एंड टुक माई हैंड. सडनली शी रीच्ड आउट एंड टुक माई हैंड मतलब फिर उसने अपना हाथ आगे किया और ऑथर का हाथ पकड़ा. हर आईज वर फिल्ड विथ टीयर्स. उसकी आंखों में आंसू भर आते हैं. यू टोल्ड मी यू वुड कम होम बाय क्रिसमस डियरेस्ट एंड हेयर यू आर द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट इन द वर्ल्ड. कम क्लोजर जिम डियर, सिट डाउन. तो वो ऑथर को क्या समझती है, उसको ऐसे लगता है जैसे उसके सामने कौन खड़ा है, जिम. क्योंकि जिम ने आपने लेटर में हमने एंड में पढ़ा था वी वुड मीट नेक्स्ट ईयर सून, है ना, और नेक्स्ट क्रिसमस. तो वो सोचती है कि जिम वापस आ गया है बिकॉज इट वॉज़ द सेम क्रिसमस डे. तो शी थॉट ऑदर एज जिम, हर हस्बैंड. तो वो कहती है कि यू टोल्ड मी, तुमने मुझे कहा था कि तुम घर कब आओगे, बाय क्रिसमस, एंड हेयर यू आर, और तुम आ गए, और यही मेरे लिए सबसे बड़ा क्रिसमस, द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट इन द वर्ल्ड है. और उसको कहती है कम क्लोज़र, सिट डाउन जिम डियर. यानी वो ऑदर को जिम समझ बैठती है और कहती है कि तुम मेरे पास यहाँ आकर बैठो. तो जैसे ही ऑदर उसके पास बैठता है, शी किस्ड माई चिक. ओके, शी किस्ड हर. आई रेड योर लेटर सो ऑफन जिम एवरी डे. तो उसको फिर उससे बातें करने लगती है कि जिम, मैं रोज़ तुम्हारा लेटर पढ़ती थी,
I wanted to hear your voice in my head. मैं तुम्हारी आवाज़ सुनना चाहती थी. It always made me feel you were with me. मुझे हमेशा ऐसे लगता था कि तुम हमेशा मेरे पास हो और आज तुम at last मेरे पास आ गए. Now you are back. Can I read it to me? Can you read it to me yourself? Would you do that for me, Jim dear? फिर वो कहती है कि मैं चाहती हूँ कि ये जो लेटर तुमने मेरे लिए लिखा, आज तुम खुद उस लेटर को पढ़कर मुझे सुनाओ. I want to hear your voice again. मैं तुम्हारी आवाज़ सुनना चाहती हूँ. Now she had grown quite old, confused, muddle-headed. She could not recognize that he was not Jim, it was an other. उसको यही लग रहा था कि वो जिम ही है, जबकि जिम अपनी सारी ऑधर अपनी सारी आइडेंटिटी उसको बताता है, कुछ भी नहीं छुपाता है, लेकिन वो उन चीज़ों को सुनती भी नहीं है. आई वुड लव दैट सो मच एंड देन परहैप्स वी विल हैव सम टी. यानी अगर तुम मेरी लेटर पढ़ोगे मुझे बहुत अच्छा लगेगा और फिर हम एक साथ बैठकर चाय पियेंगे. आई हैव मेड यू अ नाइस क्रिसमस केक, मार्जिपन ऑल अराउंड. आई नो हाउ मच यू लव मार्जिपन. ठीक है, तो वो कहती है मैंने तुम्हारे लिए क्रिसमस केक बनाया है और तुम्हारा सबसे फेवरेट मार्जिपन वो भी मैंने बनाया है, तो हम मिलकर उसको खाएंगे. एंड फॉर बिफोर दैट व्हाट शी रिक्वेस्ट हिम टू रीड द लेटर. सो हियर द चैप्टर इज एंडेड. माइकल मॉरबर्गो इज द ऑथर हियर हु रोट दिस लेटर. ओके, सो एट लास्ट फाइनली वी रेड टू थिंग्स, टू बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट विच फर्स्ट क्रिसमस पे किसकी इच्छा पूरी होती है, ऑथर की, क्योंकि वो रोल टॉप डेस्क खरीदना चाहता था और वो रोल टॉप डेस्क क्रिसमस के टाइम खरीदता है. सेकेंड द फर्स्ट बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट जिम के लिए था जब वो अपने एनिमीज के साथ, उन सोल्जर्स के साथ, ये सब मिलकर बहुत ही पीस से शांति से क्रिसमस मनाते हैं. और दैट वॉज द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट फॉर जिम ऑल अलॉन्ग हिज लाइफ. लेकिन शायद जिम वापस रिटर्न नहीं होता है आफ्टर दैट वॉर, ही वॉजंट अलाइव, इज डेड. एंड सेकेंड एट लास्ट द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट, द सेकेंड बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट फॉर कोनी व्हेन शी थिंक्स दैट जिम हैड रिटर्न बैक टू हिम. जब वो ये सोचती है कि जिम वापस उसके लिए आ गया है, बट इट एक्चुअली डजेंट हैपन. So that's why the name of the chapter here is the best Christmas present in the world. So this chapter shows us that not only material things, कोई चीज़ या कोई object ही best Christmas, कोई भी present अच्छा best नहीं हो सकता है. इसके अलावा किसी को खुशी देना, किसी को emotionally उसकी खुशी को share करना. अब यहाँ पर author इसलिए खुश है क्योंकि उसने कोनी को एक खुशी दी है, चाहे वो झूठ ही सही, लेकिन शी वॉज क्वाइट हैप्पी वैन शी सॉ दैट लेटर एंड वैन शी थॉट द ऑथर एज हिज हर हजबेंड जिम. ओके, सो हियर द चैप्टर इज एंडेड एंड आई वॉन्ट यू पीपल टू ट्राई टू फाइंड आउट द क्वेश्चन आंसर्स, क्वेश्चंस गिवन हियर, टू फाइंड आउट द आंसर्स ऑफ द चैप्टर गिवन हियर. ओके, थैंक यू.